चिकन फ्राई करके निकाल लें और सेम ऑयल में पेस्ट ऐड कर दें। ऑयल सेपरेट होने के बाद मसाले और चिकन ऐड कर दें और 5 मिनट के लिए भुनाई करें। गोश्त को गलाने के लिए 1.5 कप पानी डाल दें। हरी मिर्चें डालें और ढक के 15 मिनट के लिए हल्की आंच पे पकाएं। जब गोश्त गल जाए तो इसमें गोभी ऐड कर दें। 1 कप पानी ऐड कर दें और हल्की आंच पे पकाएं। एंड पे गरम मसाला और धनिया डालें। डिश आउट करें, रोटी या नान के साथ सर्व करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।